ऑपरेटर सोनपुर का निर्देश क्रमे वैसे बिनका पुलिस में धरिक आसी गाड़ी रे सिलाटी रोड रे बिनका टू सिलाटी जा रास्ता रे गोटे मारुति गाड़ी रखा से धरले पुलिस वाले 240 टा कफ सिरप थिला से 2टा पेटी रे 100 ml लेखा पुलिस सीज कले तदन 4 जन को गिरफ्त कराई।